दोस्तों कैसे हो आप सब। मैं अभी गाड़ी लेकर जा रही हूँ और काफी देर से एक अजीब सी आवाज आ रही है गाड़ी में। पहले तो मैंने सोचा शायद मामूली बात होगी, इसलिए मैंने थोड़ा सा इग्नोर कर दिया, लेकिन अब आवाज थोड़ी बढ़ गई है तो मैंने सोचा गाड़ी रोक के नीचे चेक कर लेती हूँ। चलो आओ, मैं आपको भी दिखाती हूँ कि आखिर मसला क्या है। यार देखो, यही वो चीज़ है जिसकी वजह से मैं हमेशा कहती हूँ कि हैवी गाड़ी चलाते वक्त अगर कोई भी अजीब आवाज आए तो इसको कभी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि छोटी सी खराबी भी बाद में बड़ी परेशानी बन सकती है। अभी जब मैंने नीचे चेक किया तो पता चला कि प्रेशर का मसला आ रहा था और गाड़ी तकरीबन ब्रेक डाउन होने वाली थी। अगर मैं इसको और देर तक इग्नोर करती तो शायद गाड़ी बीच रोड में बंद हो जाती। इसलिए दोस्तों, एक नसीहत याद रखना, हैवी गाड़ी में अगर आवाज आए, वाइब्रेशन आए, आपको लगे कुछ ठीक नहीं, तो फौरन गाड़ी रोक के चेक करें।